शंकर जी, आपको किसी ने दिल से याद किया है, प्लीज पिक अप द फोन। मिस्टर शंकर जी, आपको किसी ने दिल से याद किया है, प्लीज पिक अप द फोन। हेलो दोस्तों, अगर आपको भी अपने नाम की ऐसी ही मज़ेदार रिंगटोन बनवानी है तो अपना नाम कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम जब भी आपके नाम की रिंगटोन बनाएं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। और रिंगटोन को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।